सुबह तो मम्मी के पास गया था, खाना पीना खा खा के बाहर गया था कहीं दोस्तों के साथ खेलने, तब तक आया ही नहीं। पर अब तो सुबह का गया हुआ था, 8 बज गए, पता नहीं कहाँ है, कहाँ गया कहाँ गया। वापिस आ गया मेरा प्यारा सा भाई। ये है मेरा पार्टनर जिसको मैं बुलाती हूँ पार्टनर। ये है मेरा प्यारा सा क्यूटी सा भाई। ये हमारा सेकंड शूट है, तो आपको हमारा नाम वगैरह नहीं पता होगा। और अब हम आपको सबसे पहले इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। चलो, तो मेरा नाम है जोआना गोयल और इसका नाम है रुद्राक्ष गोयल। और मैं 11 साल की होने वाली हूँ। आज है कितनी डेट, कितनी थी फोन में देखते हैं, 20, रुक जाओ, 7, हाँ आज कितनी है, 27 मार्च और मेरा बर्थडे आता है 4 जुलाई को। अभी तो मैं 10 इयर्स की हूँ, लेकिन 11 इयर्स की भी जल्दी होने वाली हूँ। और ये है मेरा भाई जिसका जो है 7 साल का। इसका बर्थडे न्यू ईयर वाले दिन आता है, मतलब कि 1 जनवरी को। तो बहुत ही रेयर लोग होते हैं, बच्चे होते हैं जिनके 1 जनवरी को बर्थडे आता है, और उनमें से मेरा क्यूटी सा भाई एक है। और जो भी हमारी जहाँ से भी वीडियो देखता है वो कमेंट में उधर से ही लिखे कि हम इधर से हैं या इधर से हैं। जैसे हम बठिंडा में रहते हैं तो आप देख सकते हैं, आप बठिंडा में रहते हैं, हम आपको बठिंडा से देख रहे हैं। और अब आपको हम दिखाने वाले हैं सबसे अच्छा फोन, Z Fold, क्या कहते हैं इसको, Galaxy Z Fold। Galaxy Z Fold। और ये है Galaxy Z Fold 7। आपको ये सबसे अच्छा फोन मिलेगा। ये सिर्फ इतना अच्छा चलता है कि बस क्या कहें। और ये देखिए, ये Samsung Galaxy Z Fold है, वही का। और इसके फोल्ड होने का टेक्निक बहुत अच्छा है। और इसका कैमरा इधर से होता है, और ये पॉकेट फुल यूज़ होता है। इसको हम कहीं भी इजीली कैरी कर सकते हैं, और ये बहुत लाइट वेट होता है, तो आप ज़रूर इसे खरीदिए। चलो, आज हम क्या करने वाले हैं, बोलो। कंजक की मैं बताती हूँ, तुम छोड़ो। जो कल थी, जैसे कल थी हमारी कंजक, और क्या कहते हैं, आज हम बनाने वाले हैं जितने भी हमें कंजक के गिफ्ट्स मिले उनकी वीडियो। तो आ जाओ, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम दिखाना चाहेंगे मेरा गिफ्ट जो मुझे मिला है, वो है ये टिफिन बॉक्स विद दिस टम्बलर। सबसे पहले ये देखिए, पकड़िए, ये दिखाइए ऐसे ऐसे करके, ये देखिए, मैं ये देखिए इतना सुंदर टम्बलर। नहीं आ रहा। अच्छा सॉरी, अच्छा गुस्सा मत हो जाओ गाइस, हमारा पार्टनर हमसे गुस्सा हो गया। अभी हम उसको मना के आते हैं। ओहो गाइस, हमारे क्यूटी सा पार्टनर तो नहीं मान रहा। चलो फिर अब अकेले हमें ही बनाना पड़ेगा। सबसे पहले मैं थी आपको ये दिखाने के लिए। ये देखिए, ये इतना प्यारा सा लंच बॉक्स। इसको जब भी खोलते हैं, ये देखिए, इधर से इतने प्यारे प्यारे से स्पून और प्यारा सा फोर्क निकलता है। और इधर से डब्बी होती है जिसमें आप सब्जी डाल सकते हो या केचप। इधर आप कहीं फ्रूट्स डाल सकते हो, सैलेड डाल सकते हो। इधर आप रोटी डाल सकते हो, राइस डाल सकते हो। और इधर सीक्रेट कंपार्टमेंट, ये देखिए, इधर आप छुपके से जंक फूड लेके आ सकते हो और खा सकते हो अपने टीचर को चकमा देकर। ये वापस डालते हैं।
इसके साथ जो हमें मिला है वो है इतना क्यूट सा टम्बलर। ये देखिए, इसमें इतनी अच्छी वैरायटी है ना, ये बहुत। देखिए ये भी ऐसे ही खुलता है। और इधर देखिए, इधर छोटा सा ये आपको होल दिख रहा है, ये वाला है ना। इस पे आपको भी इतना सुंदर सा किचन डाल सकते हो। और इसकी क्वांटिटी देखो वाटर डालने की कितनी अच्छी है ना। तो आप डाल सकते हो। बस अब मैं अपना नेक्स्ट गिफ्ट लेके आती हूँ, वो भी नेक्स्ट पार्ट में। तो ये था पार्ट 1, उसको देखने के लिए थैंक यू। अब मैं आपको पार्ट 2 पे अपना नेक्स्ट गिफ्ट दिखाऊंगी। सो बाय बाय।